ब्रीद आउट, बस। वन मोर टाइम, ब्रीद इन, ब्रीद आउट, टर्न दैट साइड। ये वाले पैर को फोल्ड कर लीजिए, इसको स्ट्रेट कर दीजिए। दिस इज अ लंबर रोल फॉर योर स्पाइनल कॉर्ड। बिल्कुल रिलैक्स, आगे आना है आपको, आगे झुकना है इधर और आगे, हाँ ये आए, इसको आगे लाना है, इसको इधर टर्न करना है, फेस उधर, फेस इधर देखिए, हाँ इधर इधर और इधर देखिए, बस थैंक यू। हैंड लॉक कीजिए, ये वाले मेरे हाथ को लॉक कीजिए, बस थैंक यू। ब्रीद इन, ब्रीद आउट, ब्रीद आउट, ब्रीद आउट, बस थैंक यू।